Hello friends, welcome to Iconic Update. इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर के नज़दीक स्थित जैसलमेर में मौसम का मिजाज बिगड़ गया है। जैसलमेर में रेतीला तूफान आया है। धूल के गुब्बार से पूरा आसमान ढक गया है। ये तूफान काफ़ी खौफनाक है और जबरदस इस रेतीले तूफान में पूरे शहर को अपने आगोश में ले लिया है। इस तेज रेतीले तूफान के कारण दूर दूर तक सिर्फ धूल ही धूल नजर आ रही है। इस तूफान के कारण 850 साल पुराना सोनार दुर्ग का अक्षय पोल दरवाजा टूटकर गिर चुका है। ये मंजर रविवार का है और काफ़ी भयानक और डरावना है।